आज हम बनाने वाले हैं डिटॉक्स वाटर फॉर कोल्ड कफ एंड फैट कटर। उसके लिए मैंने लिया है ये ग्लास जार, और यहाँ पे आप मेटल का यूज़ ना करें, ग्लास जार का ही यूज़ करें। छोटा टुकड़ा अदरक का, छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा और कुछ एप्पल स्लाइसेस, और इसको अब हम ग्लास जार में डाल देंगे। अदरक और दालचीनी को आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये सुपर डिटॉक्स वाटर है कोल्ड कफ के लिए और फैट कटर के लिए, क्योंकि अदरक और दालचीनी में वो सभी चीज़ें होती हैं जो हमारे फैट को जल्दी से जल्दी रिड्यूस करती हैं और हमें कोल्ड कफ से बचा कर रखती है, हमारा इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करती है। और एप्पल में बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, आपको पता ही है, बहुत सारे विटामिन होते हैं जो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और यहाँ पर इसको पानी से फिल कर दिया है। आप यहाँ पे नॉर्मल वाटर यूज़ करें, ठंडा पानी यूज़ ना करें ज़्यादा, और 2 से 3 घंटे के लिए इसको रख दें। उसके बाद आप इसको यूज़ में लाएँ और 2 से 3 बार दिन भर में इसको आप रिफ़िल कर सकते हैं। दोपहर तक आप इसको फिनिश कर लें। आप इसको ज़रूर ट्राई करें।